देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने के मामले को लेकर विपक्षी पार्टियां मोदी सरकार पर हमलावर हैं। इसी बीच रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने विपक्षी दलों को करारा जवाब दिया है। क्या राजनीति समाज को बांटकर करनी चाहिए? क्या हम समाज को साथ लेकर, सारे देश को साथ लेकर राजनीति नहीं कर सकते? हम जो करने जा रहे हैं, जो बात संविधान के निर्माताओं ने नीति निर्देशक सिद्धांत में संविधान में लिखी है, उसी को लागू करने जा रहे हैं। हम उन्हीं के वचन को पूरा करने जा रहे हैं बहनों भाइयों, जो संविधान में